हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? तो अच्छे हो गए। गाइस, आपको एक बात बताना चाहता हूँ। ये दोनों ही ट्रैक्टर से बहुत अच्छा ट्रैक्टर का है। ये रहा ट्रैक्टर अपना स्वराज। स्वराज जो है अच्छा है, तो अच्छा ट्रैक्टर है। बहुत अच्छा है गाइस, वो अच्छा है। अच्छा है सही, कौन सा अच्छा है गाइस? बहुत अच्छा है, मुझे अच्छा लगा है। इसमें कौन सा अच्छा है, इसमें देखते हैं। ये अच्छा है, ये अच्छा है, ये अच्छा लगता है मुझे। स्टीयरिंग बहुत अच्छा है। ये अच्छा, सही। ओहो, सही, अच्छी अच्छी रेस है गाइस। ये अच्छा लगा ट्रैक्टर, अच्छा लग रहा है गाइस ये। सही, अच्छा ट्रैक्टर सही। ये भी अच्छा ही है। स्प्लेंडर, ये दोनों का लुक अच्छा है। ट्रैक्टर में बहुत फायदे का ट्रैक्टर कम लगते हैं मुझे। दोनों का लुक मस्त लगता है मुझे, बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। बहुत मस्त है गाइस। अच्छा लगता है मुझे। बहुत अच्छा लगता है मुझे इसके दोनों ट्रैक्टर। स्वराज को पसंद करने वाले लाल लिख दीजिए, और जॉन को पसंद करने वाले हरा लिख दीजिए। आपका जल्दी गाइस, चलिए गाइस, आपका तैयार। सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को गाइस, जल्दी जल्दी।